नंबर 1, क्या आपने कभी सोचा कि हमें उबासी क्यों आती है? तो देखो, जब हम थक जाते हैं या बोर हो जाते हैं तो हमारा दिमाग धीरे धीरे कम एक्टिव होने लग जाता है और उबासी लेने से हम गहरी सांस लेने लग जाते हैं। इससे हमारा दिमाग फिर से अलर्ट हो जाता है और उबासी लेने से ब्रेन का तापमान भी बैलेंस में रहता है, क्योंकि ज्यादा हवा अंदर जाने से यह ठंडा हो जाता है और ज्यादा ध्यान महसूस करता है। नंबर 2, क्या आपने कभी सोचा कि हमें नींद क्यों आती है? देखो, जब हमारा शरीर थक जाता है और ब्रेन को आराम चाहिए होता है तो नींद से ब्रेन अपनी एनर्जी फिर से भरता है और यादों को स्टोर करता रहता है।